Hello students, good morning. How are you? I hope you all are happy and safe at your home. Welcome back to our English class. Take out your Joy English Pre-Primer. Page number 17. Sound of vowel E. Sound of vowel E. आज हम कौन सा वोवेल पढ़ने वाले हैं? ई. साउंड ऑफ वोवेल ई. ठीक है. रीड, आपको मैडम के साथ रीड करना है. ओके. पी ई ए, पी. पी ई ए, पी. बी ई डी, बैड. बी ई डी, बैड. पी ई एन, पैन. पी ई एन, पैन. के ई वाई, की. के ई वाई, की. देखो अभी तक हमने जितनी स्पेलिंग पढ़ी सभी में ई है, तो आज हम कौन सा वोवेल पढ़ रहे हैं? ई. साउंड ऑफ वोवेल ई. आर ई डी, रेड. आर ई डी, रेड. बी ई डबल एल, बैल. बी ई डबल एल, बैल. एस ई ए, सी. एस ई ए, सी. एन ई टी, नेट. एन ई टी, नेट. एच ई एन, हैन. एच ई एन, हैन. जैसा मैम आपने आपको पढ़ाया है वैसे आपको वर्ड्स पढ़ने हैं. ओके स्टूडेंट्स, पेज टर्न करो. पेज नंबर 18. देखो यहाँ पर साउंड ऑफ वोवेल ई. ई वोवेल के आपको यहाँ पर बहुत सारे वर्ड्स दिए हुए हैं, तो जैसे मैम ने आपको भी आगे पढ़ाया है वैसे आपको ये सभी रीड करना है. लाइक आर ई डी, रेड. डब्ल्यू ई डी, वेड. एफ ई डी, फीड. बी आर ई ए डी, ब्रेड. एस एच ई डी, शेड. बी ई डी, बेड. ओके, लाइक आपको ये सभी रीड करना है. नेक्स्ट पेज पे आओ. पेज नंबर 19. आपको एक्सरसाइज दी हुई है, तो अभी हम कौन सा वोवेल पढ़ रहे हैं? ई. साउंड ऑफ वोवेल ई. डी, आपको यहाँ जगह खाली दी हुई है. एन. ओके स्टूडेंट, तो अभी हम पढ़ रहे हैं साउंड ऑफ वोवेल ई. यहाँ पर आपको ब्लैंक दिया हुआ है, तो हम यहाँ क्या राइट करेंगे? ई. डी ई एन, डैन. डैन मीन्स क्या होता है? शेर की गुफा. ओके. लायंस होम. डी ई एन, डैन. डैन मीन्स शेर की गुफा. नेक्स्ट पी, आपको यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है. एन, तो हम यहाँ क्या राइट करेंगे? ई. पी ई एन, पैन. पी ई एन, पैन. पैन मीन्स क्या होता है? कलम. पी ई एन, पैन. बी ई डबल एल, बैल. बैल मीन्स घंटी. बी ई डबल एल, बैल. एच ई एन, हैन. हैन मीन्स मुर्गी. एच ई एन, हैन. एन ई एस टी, नेस्ट. नेस्ट मीन्स क्या होता है? नेस्ट मीन्स घोंसला. एन ई एस टी, नेस्ट. जे ई ई पी, जीप. जे डबल ई पी, जीप. अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ जितने फिल इन द ब्लैंक्स थे सभी में ई क्यों फिल किया मैम ने? क्योंकि अभी हम साउंड ऑफ वोवेल क्या पढ़ रहे हैं? ई. ओके, तो ये सारी स्पेलिंग्स आपको लर्न होनी चाहिए. ठीक है. डी ई एन, डैन. पी ई एन, पैन. बी ई डबल एल, बैल. एच ई एन, हैन. एन ई एस टी, नेस्ट. जे डबल ई पी, जीप.
नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द वर्ड्स विद द पिक्चर। आपको क्या करना है, वर्ड्स को पढ़ना है और पिक्चर्स से मैच करना है। JET जेट, JET जेट, तो कहाँ है जेट, ये रहा जेट। KEY की कहाँ है, ये रही की, KEY की। LEG लैग, LEG लैग, तो लैग कहाँ है, यहाँ। MAN मैन, MAN मैन, तो मैन कहाँ है, मैन से मैच करो इसे वर्ड को, यस। EGG एग, तो एग कहाँ दिख रहा है आपको, ये रहा एग, EGG एग। ओके, पेज टर्न करो। क्वेश्चन है टिक द वर्ड्स ऑफ सेम साउंड। अभी आप यहाँ क्या करना है, सेम साउंड वाले वर्ड्स पे टिक करना है। BED बैड, BEG बैग, LEG लैग, तो बैड और बैग सेम साउंड है क्या, नो। BEG बैग, LEG लैग सेम साउंड है, यस। तो हम इन दोनों पे क्या करेंगे, टिक। ओके, नेक्स्ट WET वेट, RED रेड, PET पेट, तो रेड और पेट सेम साउंड है क्या, नो। वेट और रेड सेम साउंड है, नो। WET वेट, PET पेट सेम साउंड है, यस। तो हम इन दोनों पे क्या करेंगे, टिक। ओके, TEN टेन, PEN पेन, FED फेड, तो पेन और फेड सेम साउंड है क्या, नो। TEN टेन, PEN पेन, दोनों सेम साउंड है, यस। तो हम दोनों पे क्या करेंगे, टिक। ओके, KEG केग, HEN हैन, MEN मैन, तो हैन और मैन सेम साउंड है, यस। तो हम इन दोनों पे क्या करेंगे, टिक। ओके, क्वेश्चन है नेक्स्ट, राइट द वर्ड विच स्टार्ट विथ E, टिक द पिक्चर। आपको उस पिक्चर पे टिक करना है और E लिखना है जो कौन से वर्ड से स्टार्ट होता हो, E, ठीक है। जैसे EGG एग, तो हम यहाँ क्या करेंगे, ये E से स्टार्ट हो रहा है एग, तो ठीक है, हम यहाँ E राइट करेंगे और पिक्चर पे टिक करेंगे। फिर बुक, बुक ई से स्टार्ट हो रही है क्या, नहीं। इंजन, तो इंजन, इंजन तो ई से स्टार्ट होता है, तो यहाँ हम ई राइट करेंगे और पिक्चर पे टिक लगाएंगे। ओके, बैल, बैल ई साउंड है क्या, नो। हैट, हैट ई से स्टार्ट होता है क्या, नहीं। एलिफेंट, एलिफेंट तो ई से स्टार्ट होता है, तो ई राइट करेंगे और एलिफेंट पे टिक करेंगे। ओके, तो आपको आज मैम ने क्या पढ़ाया है, साउंड ऑफ वॉवेल ई, तो आपको ये स्पेलिंग्स लर्न करनी है, ठीक है। DEN डैन, डैन मीन्स शेर की गुफा, DEN डैन। PEN पेन, PEN पेन, पेन मीन्स कलम। BELL बैल, बैल मीन्स घंटी, BELL बैल। HEN हैन, HEN हैन, हैन मीन्स मुर्गी। NEST नेस्ट, NEST नेस्ट, नेस्ट मीन्स घोंसला। JEEP जीप, JEEP जीप, ठीक है। तो अगर मैम आपसे पूछती है कि चलो साउंड ऑफ वॉवेल ई वर्ड्स बताओ कौन कौन से होते हैं, तो आपको ये सभी लर्न होना चाहिए। मैम नहीं पूछेगी आपसे कि पेन की स्पेलिंग बताओ, हैंड की स्पेलिंग बताओ। ओके स्टूडेंट्स, अगर मैम ने आपको बोला कि साउंड ऑफ वॉवेल ई, आपको ई साउंड वाले वर्ड्स बताने, तो आपको फटाफट बताने हैं स्पेलिंग, जैसे DEN डैन, HEN हैन, PEN पैन, NEST नेस्ट, BELL बैल, JEEP जीप, ठीक है। तो आपको स्पेलिंग्स लर्न करनी है। ओके, बाय बाय।